अच्छा, क्योंकि आपकी आवाज में मुझे ऐसी पसंद आ गई ना। Need equipment. अच्छा अच्छा, मजाक कर रहे हो या फिर सच्ची में? नहीं नहीं, भगवान की कसम। अरे यार कसम मत खाओ यार, ओके मैं मान चुकी। अरे आपको झूठ लगता है तो कसम खानी पड़ती है ना। अरे नहीं नहीं यार, कसम मत खाए तुम यार किसी की। अच्छा नहीं लगता ना ऐसे, किसी की कसम क्यों खाते हो? ठीक है ठीक है। अरे यार रिवाइव हो जाऊंगा कवर पे हूँ। अरे मैं आ रही हूँ, तन्नू रिवाइव कर देना तन्नू। तन्नू आ गई तन्नू आ गई। ओके सभी Thanks. को है ना वो दीदी बोलता हूँ, तन्नू दीदी आ गई। अरे ठीक है ना, अब तो अच्छा लगेगा ना आपको। अरे तो बाद में मेरे को कहेगी कि मेरे को दीदी बोल के चला गया। तो यार तुम मेरी जीएफ हो तो उसको दीदी बोलना चाहिए ना। अरे हाँ ये भी सही है, अच्छी बात है। अरे मर जाऊंगी तो मर जाओ। अरे एक गोली का है, एक गोली का है। यहाँ से हो गया मैंने की कुछ करा। अरे दूसरा एक गोली का है, दूसरा एक गोली का है। मारो मारो यहाँ पे मारो। अंदर गया मारो। एक गोली का है। ओपी रिवाइव दे दो, रिवाइव दे दो। अरे तुम दोनों को रिवाइव एक कर दो गोली। तन्नू। Thanks. दो बंदी उड़ा देंगे, जल्दी से मार दो। बम फेंक दे दो। First blood. लास्ट वाले में आ दूंगी। अरे मर जा। अरे वो तो जोन में नॉक हो जाएगा। Double kill. ओपी गेम प्ले। लाइक कर दो ना। Double कर दिया, kill. सभी को कर दिया। Ace. ओपी ओपी गेम प्ले। अरे यार हाई स्किल पे तो तुम ही हो। अरे दो गेम और इसको जिता देते फिर मैं खाना खाने जाती हूँ, जल्दी जल्दी स्टार्ट करना।